नमस्कार, मैं सुनील कुमार फ्रॉम तलवाड़ा। मेरे मिसिस की जो डिलीवरी हुई तो बेबी जोड़ा सू साह लैन प्रॉब्लम हो रही सी। डॉक्टर्स ने इनू कहा भी रैफर करना पैना। सो असी इन्हों बेबी नू कपिला हॉस्पिटल मुकेरिया लैके आए, जिथे आंदे ही सानू डॉक्टर्स ने बड़ी अच्छी तरह ट्रीट किया और ये कंडीशनस बारे बेबी के बारे जानकारी दी। एंड उस तो बाद इनू सी पैप ते लगाया तो जिहदे नाल इहदी कंडीशन जिहड़ी है वो बैटर होंदी गई। नैक्सट डे उन्होंने ऑक्सीजन ते लगा दिता, सिंपल ऑक्सीजन ते। दैन दिन ब दिन इहदी जिहड़ी हालत जिहड़ी है वो सुधरती गई तो अज असी इनू अपने घर लैके जा रहे हैं। मैं डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्नवाद करदा। थैंक यू।